विलासपुर एक छोटा सा गांव था जो सुनहरे खेतों के बीच बसा हुआ था। गांव वाले बहुत मेहनती थे। सूरज के साथ उठते और शाम तक काम करते। दिन लंबे होते थे, लेकिन उनके दिल खुशियों से भरे रहते थे। खेतों में हंसी की गूंज सुनाई देती थी। बच्चे धूल भरी गलियों में खेलते थे। विलासपुर एक खुशहाल जगह थी। हवा में हमेशा चमेली की मीठी खुशबू रहती थी। गायें चरती थीं। जिंदगी साधारण थी। हर दिन एक आशीर्वाद जैसा लगता था। रमेश विलासपुर के सबसे बुजुर्ग आदमी थे। उनके बाल बर्फ जैसे सफेद थे। उनकी आंखों में 100 चांद की बुद्धिमत्ता थी। सब रमेश चाचा को प्यार करते थे। उनके पास हर मौके के लिए एक कहानी थी। बच्चे उनके आसपास बैठकर उनकी कहानियां सुनते थे। रमेश चाचा ने बहुत कुछ देखा था। वो जमीन को अपनी हथेली की तरह जानते थे। उन्हें पता था कि बारिश कब होगी। उन्हें पता था कि फसल कब अच्छी होगी। वो विलासपुर के मार्गदर्शक थे। एक दिन आसमान काला हो गया। बादल गरजे। हवा घायल जानवर की तरह चिल्लाई। जोरदार बारिश हुई और गलियां पानी से भर गईं। गांव वालों के दिलों में डर बैठ गया। गांव के पास बहने वाली नदी तेजी से बढ़ रही थी। नदी किनारे टूटने वाले थे। गांव वाले अपने घरों में दुबके हुए थे और बारिश रुकने की प्रार्थना कर रहे थे, लेकिन बारिश लगातार होती रही। रमेश बढ़ती नदी के किनारे खड़े थे। उनके चेहरे पर चिंता थी, लेकिन उनकी आंखों में उम्मीद की एक किरण थी। वो जानते थे कि क्या करना है। उन्होंने गांव के चौक में एक सभा बुलाई। हमें एक बांध बनाना होगा, उन्होंने घोषणा की। हमें अपने गांव को बचाने के लिए मिलकर काम करना होगा। गांव वाले थके हुए और डरे हुए थे, लेकिन रमेश चाचा के शब्दों ने उनके दिलों में आग लगा दी। वे जो भी औजार ढूंढ सके ले आए। उन्होंने रेत की बोरियां जमा करना शुरू कर दिया। वे रात भर काम करते रहे, उम्मीद और दृढ़ संकल्प से भरे हुए। बांध धीरे धीरे बनता गया। पुरुष, महिलाएं और बच्चे सभी ने अथक परिश्रम किया। उन्होंने खाना और पानी बांटा। उन्होंने अपना हौसला बनाए रखने के लिए गीत गाए। रमेश चाचा ने हर कदम पर उनका मार्गदर्शन किया। अंत में जैसे ही सूरज उगने लगा, बांध पूरा हो गया। बाढ़ का पानी कम हो गया। विलासपुर बच गया। गांव वाले खुशी से झूम उठे। उनके दिल कृतज्ञता और राहत से भर गए। उन्होंने प्रकृति के प्रकोप का मिलकर सामना किया और विजयी हुए। रमेश चाचा मुस्कुराए। वो जानते थे कि विलासपुर की हिम्मत कभी नहीं टूटेगी।